कासिम भाई, इसमें तो कोई शक नहीं है कि जब आपने आइन में कोई अमेंडमेंट करनी है तो उसमें आप तमाम पार्टियों को इत्मीनान में लेकर ही करें तो मुल्क के लिए भी अच्छा है और मेरे ख्याल है तमाम सियासी पार्टियों के लिए भी अच्छा है। ठीक, एक हवाले से बहुत अरसे से ये डिमांड्स जो है लॉयर्स कम्युनिटी की रही है कि जुडिशियल रिफॉर्म्स होनी चाहिए। देखें, इस वक्त हमारे मुल्क में हमारा अभी तक वही कानून चले आ रहे हैं जो अंग्रेजों के जमाने से हमने अपनाए हुए 1800 के और 1600 के। अभी हमें अगर स्पीडी जस्टिस देना है उन लोगों को जो कि असल लिटिगेंट्स हैं। देखो ना, जो अग्रीव्ड आदमी है, जो लिटिगेंट है, जो अदालत से इंसाफ लेने आया है, असल में तो अदालतों से इंसाफ लेने का हक उस आदमी का है। हम उस आदमी को जो असल स्टेक होल्डर है उसको बिल्कुल भूल चुके हैं। आज एक पिटीशन कोई सियासी जमात फाइल करती है सुप्रीम कोर्ट में तो कल के लिए फिक्स हो जाती है। जो स्टेक होल्डर्स हैं, जो लिटिगेंट्स हैं, जिनके मुकदमे कत्ल के उन्होंने अपीलें फाइल की हैं, तो 4-4-5-5-6 आप दूर की बात कर रहे हैं, एक दायर होने के बाद रात को भी कोर्ट्स खुल जाती हैं, ऐसा भी होता है जी। हाँ ना, तो इसीलिए जो है मेरा ख्याल है अभी तक तो हम लोग सारे शोर और वेला जरूर कर रहे हैं, लेकिन अभी तक किसी के हाथ में मुसवदा नहीं है कि असल में ये अमेंडमेंट्स है क्या। मेरा ख्याल है कि इनको आने दिए जाए तहरीरी सूरत में, फिर इनको हम तफसील से पढ़े, इनमें जो बेहतर चीजें हैं उनको मुश्तरका कॉन्सेंसस से लाया जाए, और जो सही चीजें नहीं है, जो अदलिया पर हमले के मुतरादफ है, या कोई ऐसी चीजें हैं जैसे आइन का बुनियादी ढांचा तब्दील हो रहा हो, तो उसको फिर हम रिजेक्ट किया जाए। नबी साहब यहाँ पे मिलिट्री कोर्ट के हवाले से भी खान साहब के ट्रायल की बात की जा रही है और उस पर अभी वो शुरू नहीं हुआ काम, तो उसको चैलेंज करने की बात की जा रही है। अभी तरमीम पेश ही नहीं हुई तो उसको चैलेंज करने के लिए पहुंच गए। तो आप कैसे देखते हैं कि कानून में तो इसकी गुंजाइश ही नहीं है, जो काम अभी हुआ नहीं उसको चैलेंज कैसे किया जा सकता है? सर, यही तो बदकिस्मती है ना हमारी। देखें, एक जो आजकल बड़ी बात गर्दिश कर रही है आईनी अदालत की, तो उसका मेरे ख्याल में बुनियादी मकसद यही है कि ये जो इस तरह के मामलात हैं उसके लिए एक बिल्कुल सेपरेट कोर्ट हो।